तो दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे आप ओप्पो रेनो फोन के साउंड को बढ़ा सकते हैं। आप एक सेटिंग देख सकते हैं मोनो ऑडियो। इस सेटिंग को ऑन कर देंगे तो आपका साउंड 10 गुना बढ़ जाएगा। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ इंपॉर्टेंट सेटिंग कहाँ पे मिलेगा। तो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने के बाद अब आपको आना अपन फोन के सेटिंग में आने के बाद सबसे पहले आपको साउंड एंड वाइब्रेशन पर क्लिक करना है। यहाँ पर आने के बाद आपको मीडिया वॉल्यूम को फुल कर लेना है। इससे भी आपका साउंड बहुत इंक्रीज हो जाता है। अब आपको बैक आना है, आप एडिशनल सेटिंग पर क्लिक करना है। उसके बाद एसेबिलिटी पे, उसके बाद यहाँ पर मोनो ऑडियो का ऑप्शन मिल जाएगा। यह सेटिंग आपके फोन में बंद होता है। तो यदि आपको अपन ओप्पो रेनो फोन की आवाज़ को बढ़ाना होता है तो आपको मोनो ऑडियो को ऑन कर देना। मोनो ऑडियो को ऑन कर देंगे तो आपका ओप्पो रेनो का साउंड 10 गुना बढ़ जाएगा।